2009 में एक आदमी अपने काम की जगह सुपरमार्केट में एक बड़े रेफ्रिजरेटर यूनिट के पीछे गिर गया। वो बुरी तरह वहाँ फंस गया था, लेकिन जब भी वो मदद के लिए पुकारता तो उसकी आवाज कूलर की आवाजों में दब जाती थी। दिन बीतते गए, हफ्ते महीनों में बदल गए, लेकिन उसकी तलाश में कोई सुराग नहीं मिला। करीब 10 साल बाद जब कॉन्ट्रैक्टर उस बंद पड़े सुपरमार्केट में फिर से काम करने आए, तो जैसे ही उन्होंने उस रेफ्रिजरेटर को वहां से हटाया तो उन्होंने देखा कि उस आदमी का कंकाल वही पीछे फंसा मिला।